गुड इवनिंग बच्चों, टुडेज टॉपिक इज ब्लड। फर्स्ट वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज ब्लड। ब्लड क्या है? ब्लड इज अ लिक्विड कनेक्टेड टिश्यू विच कनेक्ट्स टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी। इट इज इन लिक्विड फॉर्म। इट कैरीज ऑक्सीजन टू वेरियस पार्ट ऑफ द बॉडी एंड ब्रिंग CO2 फ्रॉम देयर टू हार्ट ऑफ द बॉडी। क्लियर? दैट मीन्स ब्लड इज अ कनेक्टिव टिश्यू इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड। व्हाट इज इट्स कंपोजिशन? Now first I should tell what is its volume in a healthy person. If a healthy person has a weight about 70 kg, then the volume of blood in its body will be the 5.5 liter approx. It may be vary. If the weight is more, then it may be more. If weight is less, then volume may be less. So volume is variable, not a fixed one. Okay. Now what is blood composition? It contains two parts. First one is blood corpuscles, which is the cellular part of the blood. Second one is the blood plasma, which is liquid part of the blood. Cellular part of the blood is about 45%, while blood plasma is about 55%. Means जो cell है blood के अंदर उनका amount लगभग 45%। अगर हम blood को 100 माने उसमें 45% cell है और 55% blood plasma है, जो कि liquid form में है। I will discuss one by one. First, what is plasma? Plasma is the liquid part of the blood. It is straw colored. It contains different organic and inorganic constituents. They may be carbohydrate, they may be proteins, they may be in the form of fats. All they are present within the plasma. It contains about 90% of the water. As I already told you, it is liquid part, and it has main principal proteins. Main or principal, both are the same thing. These are three important proteins. They are which are present in plasma. These are albumins. First one albumin, second one globulins and fibrinogen. First one is albumin. These are most abundant. Means blood के अंदर सबसे ज़्यादा quantity जिनकी है वो albumin protein है, और ये blood के osmotic pressure को maintain करने का भी काम करते हैं। और जो हमें blood colloidal state में दिखता है, अलग अलग जो उसमें particles होते हैं वो state भी जो दिखाई देती है, that is due to the albumin. And जो viscosity है blood की, that reason behind that viscosity is also again the protein albumin. It is very important protein. Second one is the globulin. These are produced in liver and they are concerned with all defense mechanism. Means if any antigen come within the body, then our body fight against that antigen with the help of immunoglobulins in the form of antibodies. Means koi antigen bahar se aata hai to hamari body usko ladne ke liye अपनी बॉडी की तरफ से, अपनी बॉडी से जो बनाती है वो एंटीबॉडीज, और वो सारी एंटीबॉडीज को हम इम्यूनोग्लोबुलिन कहते हैं, वो इसी से कंसर्न है। इसके अलावा ये प्रोथ्रम्बिन जो ब्लड क्लॉटिंग का इम्पॉर्टेंट फैक्टर है उसमें भी इन्वॉल्व होती है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लाज्मा प्रोटीन्स हैं। थर्ड वन इज फाइब्रिनोजन। इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर ब्लड क्लॉटिंग। जब भी हमारे कभी चोट लग जाती है तो हमारे ब्लड से, उस चोट से ब्लड बहने लगता है, लेकिन वो ब्लड लगातार बहता नहीं चला जाता। थोड़ी देर के बाद हमारी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म में उसमें क्लॉटिंग हो जाती है, ब्लड का थक्का जम जाता है। तो वो उस थक्के को जमने के लिए जो सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोटीन है, दैट इज फाइब्रिनोजन, जो कन्वर्ट होती है फाइब्रिन में। तो इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर ब्लड क्लॉटिंग एंड इट एक्ट एज ए प्रिकर्सर, क्योंकि यही फाइब्रिनोजन विल कन्वर्ट इन टू द फाइब्रिन एंड देन वी गेट द क्लॉट एट द पॉइंट ऑफ द इंजन। Now I will describe what are blood corpuscles. This is the cellular part of the blood. We can divide into these cells into three categories. First one is red blood cells, second one is white blood cells, and third one is platelets or thrombocytes. Red blood cells are also known as erythrocytes. White blood cells are known as leukocytes. First I will tell about what are RBCs or red blood cells. As the name suggests, they contain red color component hemoglobin, which is a iron containing compound. It is about 99% of the total blood cells. Their number varies from 5 to 5.5 million per cubic mm in male, while in female number varies from 4.4 to 4.5. In male number is more, but in female number is less. Except mammals, in all vertebrates they are nucleated, means these cells have a nucleus within them, but in mammals there is no nucleus, and shape is also different. In other they are biconvex, while in mammals
their shape is y concave. Both there is no nucleus, it provides more space to carry oxygen, and shape also help in carrying oxygen, providing more space. I already told they contain iron compound protein which is known as hemoglobin. It is the main compound which is present in RBC. RBC carries oxygen in all vertebrates, because already I told it is a connective, liquid connective tissue. Means it transport oxygen from heart to various organs and back CO2 from various organs to the heart. And this process is done by this protein which is known as hemoglobin. With oxygen it forms oxyhemoglobin. With carbon dioxide is formed carboxyhemoglobin. It's average because there is no nucleus. When these cells become mature, then there is no nucleus. Their lifespan is 120 days in man. And blood group, we have A blood group, B blood group, AB blood group and O blood group. All these blood groups are due to the presence of antigen in blood. So these antigens are also associated with the membrane of the cell, membrane of the red blood cells. It is clear to all of you? So this is main cell which carries oxygen due to the presence of the hemoglobin. Now I come to the white blood cells. As the name suggests, they have no color because they have no hemoglobin. They have they are colorless. They have no hemoglobin. और हीमोग्लोबिन भी नहीं है, और उसके अलावा कोई और कंपोनेंट भी नहीं है रेस्पिरेटरी. देयर नंबर इज फार लेस. इनकी संख्या तो 5 से 5.5 या 4 से 4.5 मिलियन पर क्यूबिक एमएम है. किसकी? आरबीसी की. जबकि डब्ल्यूबीसी की संख्या बहुत कम है. इनकी संख्या वेरी करती है 5,000 to 9,000 पर क्यूबिक एमएम. दी सेल्स आर न्यूक्लिएटेड एंड दे आर शॉर्ट लिव्ड. क्लियर? और दे आर रिलेटेड विद इन्फेक्शन. ये हमारी फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस तो स्किन होती है. उसके बाद सेकेंड लाइन ऑफ डिफेंस, कोई भी एंटीजन जब बॉडी में आता है तो उसके अगेंस्ट जो काम करती है वो यही हमारी वाइट ब्लड सेल्स. और इनको दो में डिवाइड करते हैं, ग्रेन्यूलोसाइट्स एंड ए ग्रेन्यूलोसाइट्स. एज द नेम सजेस्ट, ग्रेन्यूलोसाइट्स, इन सेल्स के साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स होते हैं. एंड ए ग्रेन्यूलोसाइट्स, इन सेल्स के साइटोप्लाज्म में कोई ग्रेन्यूल्स नहीं होते. ये भी आगे फर्दर डिवाइडेड, मैं नेक्स्ट उसमें बताऊंगी. ये दोनों भी आगे फर्दर डिवाइडेड होती है. नाउ आई कम टू द लास्ट थर्ड कैटेगरी ऑफ द सेल, प्लेटलेट्स और थ्रोम्बोसाइट्स. दीज आर स्मॉल सेल्स, बहुत छोटी सेल्स हैं, राउंडेड होती हैं, और ये भी नॉन न्यूक्लिएटेड है. जैसे कि आरबीसी नॉन न्यूक्लिएटेड हो जाती है, ऐसे ही ये भी नॉन न्यूक्लिएटेड है. और ये कहाँ से बनती है? जो मेगा कैरियोट्स, जो बड़ी बड़ी सेल्स होते हैं, उनके टूटने से बनती हैं. और दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर ब्लड क्लॉटिंग. जैसे मैंने अभी पहली वाले उसमें बताया आपको, जो हमारी बॉडी के अंदर ब्लड के प्लाज्मा में फाइब्रिनोजन पाया जाता था प्रोटीन, उसी तरह से दीज सेल्स आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर क्लॉटिंग. क्योंकि जो बॉडी के अंदर ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं, उसमें से जो प्लेटलेट इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है. इन दिस वे ब्लड कॉर्पसल्स ऑफ थ्री कैटेगरीज, वी कैन डिवाइड इन टू आरबीसी, डब्ल्यूबीसी एंड प्लेटलेट. आरबीसी की संख्या सबसे ज़्यादा, ये ऑक्सीजन को कैरी करने का काम करती हैं. डब्ल्यूबीसी की संख्या इनके कंपैरिजन में कम होती है. ये फाइट, कोई एंटीजन इन्फेक्शन हमारी बॉडी में आता है उसके अगेंस्ट लड़ने का काम करती, बॉडी को प्रोटेक्ट करती हैं. और तीसरी कैटेगरी की सेल्स हैं प्लेटलेट्स, जो कि जब चोट लग जाती है, जो ब्लड बहता है, तो उसकी क्लॉटिंग में हेल्प. वाइट ब्लड सेल्स या वाइट कार्पसल्स या ल्यूकोसाइट्स, ऑल आर द थ्री नेम्स फॉर द सेम कार्पसल्स. वी कैन डिवाइड इनटू टू, ग्रेन्यूलोसाइट एंड ए ग्रेन्यूलोसाइट. मींस ब्लड की जो वाइट ब्लड सेल्स, उनको हम दो में डिवाइड कर सकते हैं, ग्रेन्यूलोसाइट एंड ए ग्रेन्यूलोसाइट. जैसे नाम बता रहा है, ग्रेन्यूलोसाइट मीन्स ग्रेन्यूल्स आर प्रेजेंट, ए ग्रेन्यूलोसाइट मीन्स ग्रेन्यूल्स आर एब्सेंट. इन सेल्स के अंदर साइटोप्लाज्म जो होगा उनमें ग्रेन्यूल्स पाए जाएंगे, ए ग्रेन्यूलोसाइट्स में, और ए ग्रेन्यूलोसाइट्स में ग्रेन्यूल्स नहीं पाए जाएंगे. ग्रेन्यूलोसाइट को हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं. फर्स्ट वन न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स. ए ग्रेन्यूलोसाइट को हम दो में बांटते हैं, लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स. फर्स्ट
रेनुलोसाइट्स. फर्स्ट वन इज न्यूट्रोफिल्स, जैसे नाम बताया जा रहा है. अगर इन सेल्स को हम स्टेन करते हैं एसिडिक स्टेन से या बेसिक स्टेन से, तो ये कोई स्टेन नहीं लेते, इसीलिए नाम इनका है न्यूट्रोफिल्स. मोस्ट न्यूमरस, WBC में सबसे ज्यादा संख्या इन्हीं की है, 60-70%. परफॉर्म फेगोसाइटोसिस, मीन्स जहाँ पर भी इन्फेक्शन होता है तो ये वहाँ चले जाते हैं और उसको फेगोसाइटोसिस डिफरेंट उससे फिंगर्स लाइक प्रोजेक्शंस बनाकर उसको खत्म कर देते हैं. सेकेंड कैटेगरी इज इओसिनोफिल्स, ये लगभग 2-3% ऑफ द WBC बनाते हैं. ये डिस्ट्रॉय एंड डिटॉक्सिफाई द टॉक्सिस, जहाँ पर भी टॉक्सिन बॉडी में बन जाते हैं उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं खत्म, या फिर उसको डिटॉक्सिफाई कर देता है. और जब हम इसको स्टेन करते हैं तो ये एसिडिक डाई से स्टेन होता है, इसीलिए इनका नाम है इओसिनोफिल्स. थर्ड कैटेगरी इज बेसोफिल, जैसे नाम ही बता रहा है. इन सेल्स को जब हम बेसिक डाई से स्टेन करेंगे तो स्टेन लेंगे. ये लगभग 0.4% ऑफ द टोटल WBC बनाएगा. और जहाँ भी बॉडी में इन्फ्लेमेशन में सूजन हो जाती है वहाँ पर ये इन्वॉल्व होगा, और ये हिपेरिन, हिस्टामिन, सेरोटोनिन इस टाइप के सिक्रेशंस को सिक्रीट करता है. तो ग्रेनुलोसाइट तीन तरह के, न्यूट्रोफिल्स, इओसिनोफिल्स एंड बेसोफिल्स, तीनों डिवाइड किए गए हैं इनकी स्टेनिंग प्रॉपर्टी पे, ये किस तरह का स्टेन लेते हैं. और इन तीनों का लाइफ स्पान कुछ आवर्स का है, बहुत कम समय का इनका लाइफ स्पान, ओनली फॉर फ्यू आवर्स. देन आई कम टू द ए ग्रेनुलोसाइट. एज नेम टेल्स, देयर इज नो ग्रेन्यूल्स इन देयर साइटोप्लाज्म, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट. लिम्फोसाइट, ये हमारे जो लिम्फोइड ऑर्गन है बॉडी में, लिम्फ नोड्स, स्प्लीन, वहीं पर बनते हैं. और ये बॉडी में सारे इम्यून रिस्पॉन्स हमारी बॉडी का डिफेंस सिस्टम है. हमारी बॉडी, नेचर ने हमारी बॉडी में कुछ ताकत दी है कि कोई इन्फेक्शन बाहर से अगर बॉडी में आएगा तो उसके अगेंस्ट बॉडी रिएक्ट करेगी, उसी को हम इम्यून रिस्पॉन्सेज कहते हैं. तो बॉडी के अंदर जितने भी इम्यून रिस्पॉन्सेज होते हैं वो सब इन्हीं तरह की लिम्फोसाइट से होते हैं. ये लगभग 20-25% ऑफ टोटल WBC का पोर्शन बनाते हैं. दूसरी कैटेगरी है ए ग्रेनुलोसाइट की, मोनोसाइट. ये लार्जेस्ट सेल इन ब्लड है, ब्लड की सबसे बड़ी सेल अगर है तो वो है मोनोसाइट्स. इनके अंदर न्यूक्लियस जो होता है दैट इज हॉर्स, बड़ा एक तो सेल ही बड़ी है तो न्यूक्लियस भी बड़ा है, और उसकी शेप जैसे हॉर्स शू शेप, घोड़े के नाल के जैसे. आफ्टर एंट्रिंग, और जब ये टिश्यू के अंदर, ये सेल्स अंदर चली जाती किसी भी टिश्यू के अंदर, तो रेटिक्यूलो एंडोथीलियल सिस्टम बना लेती हैं, और अलग अलग नाम से उस टिश्यू के अंदर वो जानी जाती हैं. जैसे कि अगर ये सेल लिवर में चली जाएंगी तो इनका नाम कुफर एंडोथीलियल सिस्टम कहलाएगा, अगर ये नर्वस टिश्यू में चली जाएंगी तो माइक्रोग्लियल एंडोथीलियल सिस्टम कहलाएगा. और ये लगभग 2-7% ऑफ द टोटल WBC बनाती है. एक तो ये सेल सबसे बड़ी हैं ब्लड की, इनका न्यूक्लियस भी सबसे बड़ा हॉर्सशू शेप्ड होता है, और ये किसी भी टिश्यू में जाकर बड़े से लार्ज मैक्रोफेज में कन्वर्ट हो जाती हैं और रेटिकुलो एंडोथीलियल सिस्टम में बन जाती हैं, बदल जाती हैं, और उसमें अलग अलग टिश्यू में इनका अलग अलग नाम होता है. दिस इज कंप्लीट कंपोजिशन ऑफ द ब्लड. आई होप यू विल अंडरस्टैंड व्हाट इज ब्लड, व्हाट इज कंपोजिशन ऑफ ब्लड, एंड थैंक यू फॉर सीइंग माय वीडियो.